वेलकम बैक टू द चैनल गाइस। आप देख रहे हो अपने भाई के चैनल पे आज फिर से एक और नई वीडियो। तो गाइस मेरे पीछे जो आपको गाड़ी दिख रही होगी वो आपने ऑलरेडी देखी है। तो भैया के काफ़ी सारे फ़ोन आ रहे थे कि भैया मेरे से कई लोग पूछ रहे हैं डेली फ़ोन कर करके कि भैया आप अपने होंडा सिटी में आपने ऐसा क्या करवा रखा है। वो थोड़ी डिटेल वीडियो नहीं बन पाई क्योंकि वो मर्सिडीज़ भी मेरे को कोलैब करनी थी उस वीडियो में। तो गाइस आपको आज जो कि मैं वीडियो में पूरा बता रहा हूँ इस गाड़ी में क्या क्या हो रखा है और क्या क्या आप करवा सकते हो परफॉर्मेंस रिलेटेड। आज विनय भैया आपको सब कुछ बताएंगे। बाकी आपने गाड़ी देख ली होगी, एक बार भैया वॉक अराउंड दिखा दो इस गाड़ी का पूरा कैसे आपने तैयार कर रखी है। परफॉर्मेंस रिलेटेड इसमें काफ़ी सारे मोड्स हो रखे हैं गाइस। अगर मैं बात करूँ तो अपना ये इसमें कस्टम मेड एग्जॉस्ट लगा है जिसमें पॉप्स एंड क्रैकल्स ऐसे आते हैं कि जैसे आपकी गाड़ी में DSG गियर बॉक्स हो। बाकी पूरी वीडियो में कवर करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कि क्या क्या इस गाड़ी में आज रहने वाला है। तो गाइस अब मैं एक बार आ चुका हूँ खाली वाली लोकेशन पे। तो भैया से आज बात करते हैं। भैया आज हमारे को फुल डिटेल वीडियो बताएंगे। भैया सबसे पहले ये बताओ जो आपके पास जो हमने पुरानी वीडियो बनाई थी अपनी, तो उसमें आपके पास क्या क्या इन्फॉर्मेशन आ रही थी, क्या क्या आपसे लोग पूछ रहे थे? भैया मेरे पास जो लोगों ने पूछा था वो मर्सिडीज गाड़ी के लिए और होंडा के लिए पूछा था। ठीक है। होंडा के लिए काफ़ी कॉल्स आए थे, इनमें क्रैकर्स और पॉप्स चाहिए, तो उसके लिए तभी मैंने आपको बुलाया कि इसके रिव्यूज़ दोबारा आ रहे हैं तो मुझे आगे कुछ बताना पड़ेगा। ठीक है। तो होंडा का मैं बताऊंगा अपनी बात। वही बात है, बार बार कितनी बार बताएंगे। तो भाई आज जो वीडियो अपनी डिटेल्ड वीडियो रहने वाली है कि क्या अपनी डी कैट होती है, क्या अपना पाइप चेंज होता है, क्या अपना मफलर चेंज होता है, क्या अपना एग्जॉस्ट क्या चीज़ होती है, आज भैया सब कुछ बताएंगे। तो सबसे पहले भैया किस चीज़ से शुरुआत कर रहे हो? मैं करता हूँ एयर फिल्टर शुरुआत। एयर फिल्टर से? ठीक है भैया। एयर फिल्टर जो हमारी गाड़ी में लगा हो डेट इज ऑफ K&N का है, स्टॉक फिल्टर है, OEM फिट है गाइस, जो कि मैंने आपको कई वीडियोस में दिखा रखा है। बिल्कुल अपना कुछ नहीं करना होता, आपको ये बॉक्स ओपन करना है और वो एज इट इज K&N का डाल देना है। इसमें फर्क होता है। इससे इनबॉक्स से प्रेफर करता हूँ, डेली की गाड़ी है, ठीक है, दिल्ली में चलती है तो मिट्टी काफ़ी होती है, तो ये बार बार इसको चेंज करने धुलने की जरूरत नहीं पड़ती। तो ये दिल्ली के हिसाब से इनके क्लीनर भी आते हैं। एग्जैक्टली, क्लीनर भी आते हैं। और भैया ये तो हो गया अपने पेट्रोल सेगमेंट की बात। और डीजल में भी आप क्या रिकमेंड करते हो? डीजल में भी फिल्टर्स लगते हैं, ऐसी बात। डीजल में भी फिल्टर्स लगते हैं। तो भैया आपके हिसाब से सबसे ज्यादा किस में यूजफुल रहता है? पेट्रोल गाड़ी में फिल्टर यूज रहते हैं कि मतलब या अपनी डीजल कार्स में? भैया दोनों में यूजफुल रहते हैं। ठीक है। फर्क ये होता है कि डीजल के अंदर परफॉर्मेंस थोड़ी सी कम आती है एज कम्पेयर टू पेट्रोल। ठीक है, बस ये फर्क होता है, बाकी और कुछ नहीं। बाकी रनिंग पर डिपेंड करता है। अगर सिटी में रनिंग है आपकी तो अच्छी है, अगर इसकी विलेज में कर रहे हो तो उसके लिए मैं आपको स्टॉक ही प्रेफर करूँगा। अच्छा भैया कई बंदे ये चेंज कर देते हैं कि इसके अंदर कोनिकल फिल्टर लगवा देते हैं। हाँ जी। तो उससे क्या एक बार बताओगे क्या फर्क पड़ता है? भैया देखा है तो डेली के हिसाब से कोनिकल सूट नहीं करता, क्योंकि यहाँ पे डस्ट वगैरह बहुत होती है। बिल्कुल। तो यहाँ मैं आपको इनबॉक्स करूंगा कि इनबॉक्स लगाएं। कोनिकल वहाँ पे करता है या तो गाड़ी की रनिंग कम है आपकी, ठीक है, कम निकलती है, या तो गाड़ी आपकी थार या अपनी सफारी वफारी जैसी हो जिनका खाली एयर फिल्टर का जो मुंह होता है अपना, जिस स्नॉकल बोलते हैं हम, हाँ, तो वहाँ पे कामयाब है। डेली के हिसाब से मेरे साथ कोनिकल कामयाब नहीं है। अगर आप उसको यूज नहीं करेंगे, तरीके से यूज नहीं करेंगे तो मैं डेली से कामयाब। बाकी भैया अगर आपसे एक चीज पूछूं तो ये अपना कस्टम OEM फिट है ये वाला फिल्टर, और वो जो कोनिकल आता है, तो कोनिकल और इसमें कुछ परफॉर्मेंस का फर्क दिखता है? हाँ जी, कोनिकल में थोड़ी बेटर परफॉर्मेंस होती है, नो डाउट। अच्छा। क्योंकि चार तरफ से सेक्शन करता है। ठीक है। मगर इसके अंदर क्या होता है, इसकी इनलेट तो एक कंपनी की सेम रहती है। जो इसकी इनलेट होती है वो आगे से यहाँ से दिखाओ, ये इसका इनलेट तो सेम ही रहेगा, आप फिल्टर चेंज भी कर दोगे मगर इनलेट कंपनी का सेम रहता है। थोड़ी परफॉर्मेंस कम रहती है मगर ये गंदा जल्दी नहीं होता। तो कोनिकल जब लगाते हैं, एक बार भी हम इसे खोल के दिखा दें, एक बार क्लिप ये छोटे से। हाँ जी। तो ये गाइस आप देख सकते हो कितना इजी है ये। बाकी आपको अगर मैं नीचे की साइड से दिखाऊं तो एक मिनट देखो, ये गाइस K&N का आपको फिल्टर देखने को मिलेगा। बाकी इसमें कलर्स भी बहुत सारे आते हैं और अपना इनके परफॉर्मेंस मोड के हिसाब से भी बहुत सारे डिफरेंट फिल्टर्स आते हैं इसके। तो भैया अभी तो होगी अपनी ये परफॉर्मेंस, फर्स्ट परफॉर्मेंस से रिलेटेड बात। अब भैया सेकंड पे अगर हम चले तो सेकंड पे आप क्या बताते हो कि क्या करवाना चाहिए? सेकंड पे अगर आपको एग्जॉस्ट कराइए, ठीक है, एग्जॉस्ट सब चाहे आप डी कट कराइए, डी कट दिखाता हूँ आपको मैं, ठीक है, ये इसे कैट बोलते हैं, कैलेटिक कन्वर्टर जो ऊपर लगा होता है। तो ये आपको देखने को मिल रहा होगा, ये भैया पोल्यूशन कंट्रोल भी करता है। एग्जैक्टली, ठीक है ना, रोल है। तो गाइस ये अपना पोल्यूशन कंट्रोल भी करता है। तो ये आपको हर गाड़ी में देखने को मिलेगा, चाहे अपनी डीजल कार हो चाहे अपनी पेट्रोल कार हो। तो भैया इसके बारे में आप बता रहे थे, एक बार ये बताओ। भैया जो लोग कहते हैं इसे डी कट करना चाहिए, मगर डी कट करने से गाड़ी की इंजन की लाइफ कम होती है, तो मैं कभी प्रेफर नहीं करता आप डी कट करें। ठीक है। हाँ, आफ्टर कट सेटअप अच्छा बनता है जिसमें बहुत लाउड साउंड मिलती है। अच्छा। वही इतनी लाउड साउंड भी कस्टम मेड भी बन जाता है इसका? कस्टम मेड बनता है मेरे पास, कंपनी के भी हैं, कस्टम मेड भी हैं, सब कुछ अवेलेबल है मेरे पास। ये होता है अगर डी कट नहीं कराएंगे तो इंजन की लाइफ बनी रहेगी, गाड़ी का पिकअप पोल्यूशन ठीक रहेगा, और अपनी वारंटी भी कोई वॉइड नहीं होती उससे। तो ये गाइस आपको देखने को मिल रहा होगा। बाकी अगर आप ज़्यादा परफॉर्मेंस रिलेटेड से अगर करना चाहो तो वो भी आपको एक बार डिस्कस भी बता दो एक बार अपना डीपली कि क्या बंदे को कराना चाहिए अगर उसको ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्मेंस चाहिए। भैया आपको जैसे कई बंदे होते हैं कि उन्हें एवरेज से कोई मतलब नहीं होता, बिल्कुल, और कई बंदे होते हैं कि उन्हें भाई एवरेज चाहिए।
तो उन पे भी एक बार आज बता दो कि अपना क्या करवाते हैं वो बंदे जिनको परफॉर्मेंस, हाई एंड परफॉर्मेंस चाहिए। भैया मैं आपको आज एक बहुत इंपॉर्टेंट बताऊंगा, शो शायद कोई बताया ना आपको। ठीक है, इधर आ जाओ भैया, धूप आ रही होगी, आपको धूप लग रही होगी, इधर आ जाओ। बहुत अच्छी एक इंपॉर्टेंट बात है। कभी भी अगर आप अगर आपको हाई आरपीएम पे साउंड नहीं चाहिए, अच्छा, कई लोग प्रेफर करते हैं, अब क्या लोग क्या करते हैं, इसका बहुत ज्यादा साउंड बढ़ा लेते हैं, ठीक है, एक्सट्रीम में बढ़ा लेते हैं, ठीक है, कैबिन में ड्रोन आता है, आप इवन तक की म्यूजिक सुन सकते हैं, फोन नहीं सुन सकते, ठीक है, लॉन्ग रूट पे दिक्कत पड़ती है, ठीक है। तो मैं प्रेफर क्या करता हूँ, जो उसकी पाइपिंग होती है, अगर पाइपिंग का डायमीटर आप 1.50 या से बढ़ाते हैं, ठीक है, उसमें आपको 4th 5th गियर पे भी आवाज मिलती है, ठीक है, मगर वो कितना आप उसको बियर कर सकते हो ये आपके ऊपर होता है। और अगर आप 1.5 से कंपनी के रहने देते हो, उसमें 3rd गियर तक प्रॉपर आवाज आएगी, 4th और 5th पे नहीं आएगी, मगर बिल्कुल एग्जैक्टली 3rd वाली गियर वाली आएगी। बेनिफिट इसका ये होता है, लॉन्ग रूट पे जा रहे हो, काफी किलोमीटर, 5-6 किलोमीटर रन है, 600 किलोमीटर का रन है, तो अंदर ड्रोन नहीं आएगा। 4th और 5th डलता ही है हाईवे पे, बिल्कुल उस पर आवाज़ खत्म हो जाएगी, तो आप इजीली जाओगे, कोई ड्रोन नहीं आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी। तो मेरी गाड़ी में छोटा बना हुआ है, वो यही बना हुआ है, 4th और 5th पे आवाज़ बिल्कुल खत्म हो जाती है। बाकी देखो भैया, एक अगर किसी की फैमिली कार होती है, अगर वो करवाना चाहे तो आप उसको क्या रिकमेंड करते हो? भैया देखो, फैमिली का आजकल हमने एक एवरेज बेस्ड एग्जॉस्ट बनाना शुरू कर दिए हैं, ठीक है। अगर आपको एवरेज कम नहीं करनी है, डिसेंट माइल्ड हम वो बना देंगे। उसके अंदर फैमिली कार भी, कोई भी फैमिली कार जाएंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं आएगी, ठीक है। साउंड बिल्कुल मीडियम और माइल्ड रहेगी। बाकी अगर आप चाहो तो वेल्वेट्रॉनिक भी लगवा सकते हो, वेल्वेट्रॉनिक वो चॉइस आपके ऊपर है। बाकी भैया वेल्वेट्रॉनिक और अपना जो कस्टम मेड होता है, उसमें आप क्या बताते हो कि कौन सा बेटर रहता है सबसे ज्यादा? भैया वेल्वेट्रॉनिक में चॉइस नहीं मिलती आपको, चॉइस नहीं मिलेगी, जो साउंड निकालनी है वही निकालनी है। अच्छा भैया, कुछ बड़ी बड़ी गाड़ियों के लिए जैसे अपना आजकल फोन से रेमस का ऐप आने लग गया है, तो उससे आप सेटअप कर सकते हो। बिल्कुल। तो भैया उसमें एक बार कुछ बताओगे कि डीपली उसमें क्या एडवांटेज है, क्या डिसएडवांटेज है? भैया ऐसा होता है कि आप चाहे उस पर वैक्यूम बॉक्स के साथ चाहे रिमोट से कीजिए, फोन से कीजिए, बात तो एक ही है, मॉड्यूल उस पर फोन के लिए मॉड्यूल लग जाएगा आपका, ठीक है, जो आपके फोन से कनेक्ट हो जाएगा, रिमोट में ऑन ऑफ का सिस्टम ही रहता है, ठीक है। ये तो है नहीं कि आप आवाज डिक्रीज परसेंटेज पे कर रहे हो, तो समझ में आता है कि आप करें, वो भी जल्दी मेरे पास आएंगे आने वाले 6-8 महीने तक, ठीक है। इसमें आवाज 20-30% बढ़ा सकती हो, मगर जब ऑन ऑफ ही करना है तो बैटरी रिमोट ही रहता है, बैटरी रिमोट रहता है। और भैया अब अगर हम डीकैट के बाद बात करें तो अपना एक बारी जो रेजोनेटर होता है भैया, उसका एक बारी बता दें हम। एक बारी अगर मैं दिखाना चाहूँ तो एक बारी नीचे से दिखाता हूँ मैं आपको गाइस, रेजोनेटर कैसा होता है। भाई गाड़ी बहुत लो है तो दिखना तो बहुत ही मुश्किल है, हमें डिलीट किया हुआ ऐसे रेजोनेटर, ये हम डिलीट कर रखा है। ये देखो गाइस, भैया कह रहे हैं मैंने डिलीट कर रखा है। ये आपको जो जॉइंट दिख रहा है ना, ये जॉइंट अपना काट के बिल्कुल स्ट्रेट पाइप कर रखा है मैंने। तो ये भैया इसका एक बारी बताओगे क्या बेनिफिट है? भैया ऐसे थोड़ा पिकअप परफॉर्म चाहिए, तो मेरी गाड़ी को तो खैर कस्टमर को दिखानी पड़ती है, बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए मैंने कैट रिमूव नहीं किया, मैंने आफ्टर कैट सेटअप बनाया है। अच्छा। रेजोनेटर इसका रिमूव है, एंड कैन की जगह मैंने एक एग्जॉस्ट लगा रखा है, ठीक है। और उस तरफ जो दूसरा वर्किंग है मैं सिर्फ पाइप डाला है, क्योंकि अगर उधर जब एयर रिवॉल्व होकर अच्छा भैया, इसमें अपना वैसे सिंगल पाइप आता है, आपने इसमें से डुअल पाइप बना रखे हैं? डुअल पाइप फ्रॉम द बैक बना रखे हैं हमने, बैक बना रखे हैं, सिंगल ही आता है। अच्छा, आगे से सिंगल ही कर रखा है आपने, जैसे कई बंदे होते हैं वो परफॉर्मेंस के लिए करवा देते हैं अपना आगे से। तो भैया अपना जो एग्जॉस्ट के आपने जो एंड है, उसकी टेल है, उधर से आपने 2 पाइप निकाल सकते हैं। हाँ जी, क्योंकि होंडा में जगह ही पीछे निकलती है, तो पीछे से हम स्प्लिट करते हैं, पीछे से कॉर्ड वगैरह में सेंटर से स्प्लिट हो जाता है। अच्छा, गाड़ी के हिसाब होता है, गाड़ी में जहाँ जगह कम होगी वहाँ पीछे से ही निकलेगा। तो भैया जो रेजोनेटर जो बंदे डिलीट करवाते हैं, उनका पता होगी क्या बेनिफिट है क्या बेनिफिट नहीं है? भाई रेजोनेटर डिलीट नहीं करेगा तो साउंड आपकी माइल्ड रहेगी, ठीक है, आपको एवरेज इशू नहीं आएगा, ठीक है। और अगर आप रेजोनेटर डिलीट करते हो, थोड़ा पिकअप आपका बेटर होता है और थोड़ा एवरेज इशू भी आता है, क्योंकि जब एग्जॉस्ट लगता है तो आप फील के लिए आप गाड़ी भगाते हो, तो 1-2 किलोमीटर का एवरेज इशू आता ही आता है फॉर श्योर। तो भैया रेजोनेटर में बेसिकली ऐसा होता है क्या है? ऐसे रेजोनेटर के अंदर जो एयर जब आती है आपके इंजन से आगे, तो वो एयर को रिस्ट्रिक्ट करता है, ठीक है, वो रोक के पीछे भेजता है। अगर रोक के पीछे भेजेगा मतलब थोड़ा पिकअप बनाता है, कहने का मतलब बैकअप रखता है, बैकअप रखता है। अगर वो जब निकालते बैकअप खत्म होता है, तो जितनी एग्जॉस्ट के पीछे एयर मिलेगी उतनी ज्यादा साउंड निकालेगा वो। तो अच्छा, इसका एक बारी मैं एग्जांपल बता दूं, जैसे कई बंदे होते हैं रोड पे बिना साइलेंसर के एग्जॉस्ट के गाड़ियां चलाते, तो आपने देखा होगा आवाज तो उसमें अच्छी आती है, तो उसमें पर पिकअप नहीं आता, पिकअप ड्रॉप होता है आपको। बाकी रेजोनेटर का वही काम होता है, वो बैकअप बना के रखता है पिकअप का। एग्जैक्टली, तभी मैंने कैड निकाला, तभी मैं कैड लगा रखा है, क्योंकि कैड अब बैक प्रेशर काम कर रहा है, पिकअप तोड़ने नहीं देता वो। बिल्कुल। एंड में हमने एग्जॉस्ट लगा रखा है, तो उसके सेटअप ऐसा बना रखा है कि 3rd गेयर तक साउंड अच्छी आएगी और बैक प्रेशर आपका पूरा मेंटेन रहेगा, बैक प्रेशर पूरा। तो भैया अब उसके बाद एक बारी पाइपिंग की बात करते हैं, क्योंकि यहाँ तक तो हो गया जो बंदे कम ही छिड़वाते हैं, रेजोनेटर तो बहुत ही कम छिड़वाते हैं। उसके बाद बंदे काफी सारी चीजें करवा लेते हैं, जैसे वाइड पाइप लगवा लेते हैं थोड़ा बहुत। एक बारी भैया वाइड पाइप से स्टार्ट करो और बिल्कुल एंड तक ले जाओ, कस्टम मेड एग्जॉस्ट और जो भी एग्जॉस्ट आजकल आते हैं। भैया अगर पाइपिंग का ब्रॉड करते हो तो डिपेंड करता है कि कस्टमर साउंड क्या चाहिए। नॉर्मल गाड़ी की पाइपिंग तब बड़ा करते हैं जब उसकी पाइपिंग का डायमीटर 1.50 होता है, ठीक है, तो उसे ब्रॉड करने की जरूरत पड़ती है। जैसे पोलो GT DSI आती है तो उसमें कंपनी का 1.75 आता है। अच्छा। मगर पोलो 1.20 कंफर्ट लेंगे उसमें 1.5 आता है, ठीक है। तो देखा है तो पोलो 1.5 और 1.2 की हमें पाइपिंग चेंज की जरूरत पड़ती है।
GTS से प्रॉपर स्टैंडर्ड पाइप आता है, उसकी जरूरत नहीं पड़ती हमें, उसकी चेंज करने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल। तो अगर 1.75 है कस्टमर को और पिकअप चाहिए तो हम 2.0 करते हैं, ठीक है। इससे ऊपर जाते हैं तो 100% आपका पिकअप लूज, उससे ऊपर तो पिकअप लूज हो जाएगा, फिर कोई फायदा नहीं है। और भी अगर उसके बाद हम बात करें अपना एग्जॉस्ट के सेट है, तो एग्जॉस्ट एक बार बता दो कि अपने पास कौन कौन से आते हैं और कौन कौन से बेटर रहेंगे पेट्रोल कार के लिए और डीजल कार के लिए। भैया एग्जॉस्ट मेरे पास बोलना के मिल जाएंगे, टू वेरी फ्रैंक डाटा 7 है कॉपी, नॉट ओरिजिनल, मगर उसके अंदर बोलना मिल जाएगा आपको, रेमस मिल जाएगा, कस्टमर मिल जाएगा। भैया बिलीव करना, आप जितने भी गाड़ी में एग्जॉस्ट लगाए हैं, अगर 1000 गाड़ी करें तो उसमें से 2 या 4 ऐसी गाड़ी होंगी जिन्होंने ब्रांड चूज़ किए हैं, ठीक है, सबने कस्टम मेड ही लगाए हैं, और जिन्होंने ब्रांड चूज़ किए हैं वो सेटिस्फाई थोड़े बहुत नहीं भी हुए, साउंड उतनी नहीं निकली, क्योंकि वो तो बिल्कुल कंपनी अपने हिसाब से ब्रांड बनाते हैं। तो अगर कोई ब्रांड मांगता है, मैं ब्रांड भी है तो 7 ही मिल जाएगा। ओरिजिनल बोलोगे तो मैं असेंबल कर दूंगा, उसमें कोई दिक्कत बात नहीं है। अच्छा, कस्टम मेड में भी है क्या क्या बेनिफिट होते हैं, ये बता दो। कस्टम मेड में चॉइसेस मिलती हैं आपको, चॉइसेस मिलती हैं आपको, ठीक है। आप चाहो तो जैसे मर्जी आप अपना साउंड ले सकते हो, मस्कुलर चाहिए, ऐसा कुछ चाहिए, साउंड बेस ज़्यादा चाहिए, एग्जैक्टली, तो वो ऑप्शन उसमें आपको मिल जाती है। अच्छा, तो भैया अपना ये जो एग्जॉस्ट आते हैं ये डीजल कार और अपना पेट्रोल कार के लिए सेम होते हैं? नहीं, डीजल पेट्रोल के हमेशा अलग मिलते हैं। अच्छा, हमेशा अलग होंगे। तो भैया ऐसा क्या होता है कि डीजल कार में जो आवाज़ अपनी कम होती है थोड़ी बहुत, और ये भी बता देना, कई बंदे मेरे से भी पूछ रहे थे इंस्टाग्राम पे कि भाई डीजल कार में आवाज़ इतनी ज़्यादा क्यों नहीं होती, हम बेशक स्ट्रेट पाइप करवाने के बाद भी। भैया क्योंकि उसके अंदर एक्चुअली कार्बन एक तो मोटा होता है, और सेकंड है कि उसका इंजन और रिफाइंड डीजल के आते हैं, ठीक है। जितनी बड़ी सेगमेंट पे आप जाएंगे गाड़ियों पे डीजल कार्स के अंदर, जैगुआर वगैरह, इनमें साउंड आती ही नहीं है। चाहे आप पेट्रोल कार ले लो इनकी, चाहे आप नहीं, पेट्रोल कार्स में तो आदमी पेट्रोल कार में आ जाएगी, डीजल कार के अंदर जितनी हाई सेगमेंट की होंगी उसमें साउंड नहीं आएगी, ठीक है। चाहे आप डी कैट भी करा लीजिए, ठीक है, तो भी साउंड नहीं बनेगी। रीजन अब लोग कहते हैं इसकी सीसी ज्यादा है, ठीक है, जैगुआर की सीसी ज्यादा है, आवाज क्यों नहीं आएगी अगर i20 डीजल में आ रही है तो, बिल्कुल, मगर सीसी पे डिपेंड नहीं करता, उसका इंजन इतना रिफाइन है कि आगे से अगर आप कुछ काटते भी या निकालते भी साइलेंसर तो भी वो साउंड नहीं करता। चाहे आप फ्यूल पंप एक्सटेंड करवा लो, जो मर्जी करवा लो, जो मर्जी कर लीजिए, कुछ नहीं पड़ेगा उसमें, कैट भी कर लीजिए, मैक्सिमम 2-3% साउंड आती है, ठीक है। तो भैया डीजल कार में आपके हिसाब से वर्थ बनता है? डीजल कार में भैया वर्थ, अगर सेगमेंट गाड़ी, बड़ी सेगमेंट की गाड़ी तो वर्थ नहीं है, छोटी गाड़ियाँ तो फिर आपको उसका फील जैसे पोलो वोलो हो गई, तो इनमें थोड़ा बहुत आपको परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी, पर आप ये मत सोचना कि आपको ज़्यादा मिलेगी एज कम्पेयर टू पेट्रोल। सो गाइस, अब बात करते हैं अपनी एक बारी टिप की, जो आपको देखने को मिल रही होगी। ये देखो, ये टिप है और ये टिप है, जिन्हें हम कहते हैं, ये एग्जॉस्ट के बाद लगती है। अब भैया अब इनके बारे में एक बार बताओ। भैया इसके अंदर मैंने रेक्टेंगल टिप लगाई है, ठीक है, गाड़ी कलर चेरी है, तो इसमें क्रोम शूट करेगी या ब्लैक शूट करेगी, ठीक है। बाकी अपनी अपनी प्रेफरेंस है, अपनी अपनी चॉइसेस अपनी होती हैं। जैसे अगर गाड़ी का कलर ब्लैक है तो ब्लैक पे ब्लैक नहीं जाएगी, मैं लगाते भी हैं, बिल्कुल, तो ब्लैक क्रोम ज्यादा शूट करता है, कार्बन फाइबर होगी, जो अपना मन करता है वैसे वो करवा सकते हैं। अब होंडा में देखेंगे आप, इसमें राउंड बम्पर आता है, ये कटिंग मेरे हाथ की है, ठीक है, प्रॉपर कटिंग है इसके अंदर, देखेंगे आप जिस शेप की टिप है उस शेप की टिप मैंने, तो बिल्कुल एग्जैक्ट, ये बिल्कुल स्टिफ है, अगर देखा जाए तो बम्पर के साथ में कहीं टच नहीं हो रहा। ये देखो गाइस, जितना मर्जी हिलाएं इसको हिलेगा, ये देखो भाई इतनी जान लग रही है, पूरा कैमरा हिल रहा है, बाकी ये नहीं हिल रहा, तो ये देख सकते हो गाइस, अपना बिल्कुल प्रॉपर सेटअप है। तो भैया अब आप बात करते हैं इसकी, एक बार ये तो बात होगी, और अपना ये बताओ कि अब इनमें क्या फ़र्क पड़ता है टेल, अगर हम कुछ अच्छी कंपनी के लगवाते हैं, कस्टम मेड लगवाते हैं, क्या लगवाते हैं, तो उनसे क्या फ़र्क पड़ता है? भाई नॉर्मल जो टेल मिलती है मार्केट्स के अंदर वो मिलती हैं 500-600 शुरू होती हैं, मगर वो क्या होता है, वो आयरन MS होता है, लोहा होता है, ठीक है, तो लोहे पे उन्होंने क्रोम किया होता है, जो कि अराउंड 1-2 महीने के बाद जंग लग जाता है, बिल्कुल हीट में। एग्जैक्टली, जो हमारे होते हैं एसएस होता है, क्योंकि हमारा काम ही यही है, हमें एसएस रखनी पड़ती है, स्टेनलेस स्टील में बफिंग होती है। इस टिप्स को लगे आज करीब मेरे पास 5-6 साल हो गए, आज तक इस पर रस्ट नहीं लगा, ठीक है। तो हमारे पास जो टिप्स होती हैं वो हर क्वालिटी की मिलेंगी आपको, बेसिकली हम अच्छी क्वालिटी रखते हैं, एसएस के अंदर रखते हैं, ठीक है, कार्बन फाइबर मिलेगी, नॉर्मल मिल जाएगी, ब्लू मिल जाएगी, हर चीज़ की होती है, होगी प्रॉपर स्टेनलेस स्टील 202 की होगी, ठीक है। तो भैया अपना जैसे पॉप्स एंड क्रैकल्स, इनसे भी कुछ फ़र्क पड़ता है? भैया बताऊँ, कई लोग मुझसे कहते हैं कि मुझे इस गाड़ी में पॉप्स क्रैकर चाहिए, इसमें चाहिए, ठीक है, याद रखना हमेशा पॉप्स क्रैकर्स वहाँ आएंगे जहाँ पे DSG गियरबॉक्स होगा, DSG गियरबॉक्स वहाँ पे तो आप मतलब जितने चाहो उतने निकलवा सकते हो, एग्जैक्टली। बाकी अगर इसमें करवाते हो तो आपको दिक्कत आएगी इंजन से भी। होंडा में थोड़े कंपैटिबल हैं पॉप्स एंड क्रैकर्स, मैं निकाल सकता हूं, ठीक है। अपोलो है, अपोलो TSI के अंदर भी सेम इंजन है, 1.2 में भी सेम इंजन है, मगर थिंग इज दैट की वो मैनुअल है, ऑटोमेटिक है, तो पोलो TSI के अंदर आएंगे क्रैकर्स, मगर पोलो नॉर्मल जो मैनुअल होती है 1.0 उसमें नहीं है, मैनुअल में नहीं आएंगे, तो बिल्कुल एज कम्पेयर टू उसके बहुत कम आएंगे। DSG गियरबॉक्स में आते हैं, ऑडी में आजकल दे रहे हैं, तो उसमें आपके क्रैकर्स आएंगे, या इसका सॉफ्टवेयर आ रहा है पॉप्स एंड क्रैकर्स का। अच्छा, सॉफ्टवेयर भी आने लग गया, जो ECU में अपना मैच हो जाता है, हाँ, वहाँ वो करा लेंगे तो वो किसी भी गाड़ी में ECU में अपना इंस्टॉल करवाओ, और अपना जैसे मर गए आप उतना पॉप्स एंड क्रैकल्स। एक बारी भैया इसमें पॉप्स एंड क्रैकल्स आते हैं ना, बिल्कुल बिल्कुल, एक बारी भैया इसकी भी आवाज़ सुना देते हैं, सुनाता हूँ। सो गाइस, अपनी गाड़ी जो है स्टार्ट हो चुकी है, एक बारी अब आपको दिखाता हूँ भैया के एग्जॉस्ट की नोट। भैया एक बार ये बताओ, इसके अंदर कौन सा एग्जॉस्ट लगा हुआ है?
ये इसमें मेरा कस्टम मेड लगा हुआ है। कस्टम मेड लगा हुआ है। तो कस्टम मेड आपने भैया किस चीज पे बना रखा है? ट्रिपल आपको ज्यादा चाहिए, बेस आपको ज्यादा चाहिए या मिक्स कर रखा है? भैया मैंने इसमें ऐसा सेटअप बना रखा है कि जब गाड़ी स्टार्ट होती है हल्का बेस होता है, ठीक है। जहाँ गाड़ी गर्म होती है, हीट होती है, वहाँ पे ये ट्रिपल यानी कि हल्के हल्के पॉप्स कर देना शुरू कर देता है, ठीक है। और इसका डायमीटर पाइप का मैंने स्टॉक ही रखा है, दैट इज अराउंड 1.60 के करीब है, कि इसके अंदर थर्ड फोर्थ और फिफ्थ पे आवाज नहीं आती, जो मेरी प्रेफरेंस थी ना है, ज्यादा बढ़िया, ड्रोन नहीं चाहिए, लॉन्ग रोड पे भी जाओ तो पता नहीं लगे, फैमिली कार बन जाती है, ठीक है। तो भैया अब एक बार इसका हम एक बार नोट सुनाते हैं, इसके एक बार पॉप्स एंड क्रैकल्स दिखाते हैं। भैया एक बार पहले हमारे व्यूअर्स को बता दो कि आपने इसके अंदर कोई अपना सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं किया, ठीक है ना? होंडा के अंदर मेरी फर्स्ट शो गारंटी है, मैं आपको पॉप्स एंड क्रैकल विदाउट सॉफ्टवेयर मार्केट में अराउंड 20-25 हज़ार रुपए का है, ठीक है। वो आपको लगाने की जरूरत नहीं है, तो होंडा का स्पेशली। अच्छा भैया एक बार गाड़ी बंद करो, एक बार एग्जॉस्ट नोट सुनाता हूँ। उससे पहले भैया कई बंदों को ये बता दो कि जो ECU स्टेज 1 होती है, स्टेज 2 होती है, स्टेज 3 होती है, तो उन पे भैया क्या चीज़ होती है, क्या फ़र्क पड़ता है गाड़ी पे? स्टेज 1 पे अगर हम करवाते हैं तो स्टेज 1 पे उसमें एग्जॉस्ट में कुछ फ़र्क पड़ता है? ये देखो स्टेज 1 पे या स्टेज कोई भी कराइए, ठीक है, जब उसकी पावर है, परफॉर्मेंस है, वो कहाँ से निकलती है? वह एग्जॉस्ट से निकलती है। मगर एग्जॉस्ट कंपनी का स्टॉक होता है, तो वो रिस्ट्रिक्ट करता है उसकी पावर को पीछे निकालने के लिए, ठीक है। तो उसमें हम जो स्टॉक होता है उसके हम निकालते हैं, जो बॉक्सेस होते हैं वो निकालते हैं ताकि परफॉर्मेंस बढ़ते हैं। ज़्यादा बॉक्स में निकालते हैं तो भी दिक्कत है, तो पूरे कैलकुलेट होता है कि कितना बॉक्स निकालने, ताकि जो प्रेशर आगे बन रहा है, बीच में टाइमिंग होती है, टाइमिंग जो बीच में बढ़ाई है आपने, उस हिसाब से बिल्कुल फ्री फ्लो भी कर दोगे तो भी आपकी परफॉर्मेंस नहीं आएगी। तो भैया अब एक बार बात करते हैं इसकी एग्जॉस्ट की, एक बार भैया एग्जॉस्ट अपना सुना देते हैं एक बारी, काफ़ी बंदे वेट कर रहे थे। तो ये गाइस देख सकते हो गाड़ी अपनी स्टार्ट हो चुकी है। सो गाइस परफॉर्मेंस मोड के बाद अगर मैं बात करूं तो एक बारी भैया आप बताओ कि आपने अपनी गाड़ी में क्या क्या करवा रखा है? इसके अंदर और इन फ्यूचर भी आप कह रहे थे कि मैंने कुछ करवाना है, वो भी जरूर बता देना। इसके अंदर भैया मैंने NGK के स्पार्क प्लग्स लगा रखे हैं, इरिडियम के, ठीक है। इसके अंदर एयर फिल्टर आ गया आपका इनबॉक्स, ठीक है। इसके अंदर आपके ये मिरर्स के साथ ऊपर ये जिसे बोलते हैं हम अपना कार्बन फाइबर, नहीं कार्बन फाइबर नहीं है, थोड़ा ब्लैक था मैंने। अच्छा ये ब्लाइंड स्पॉट मिरर्स होते हैं, साइड में आ जाएगा। उसके बाद इसके अंदर मैंने अलॉयज डाल रखे हैं, ठीक है। प्रोफाइल 16 इंचेस की है और 205 इसका है, 205 15 16 के है इंचेस का आ गया। वॉटसन के है तो रेप्लिका, वॉटसन 90 से शुरू है, ठीक है। रेप्लिकास हैं। इसके बाद आपका तो भैया ये आपने 16 इंची बताया, हाँ जी। तो भैया 16 इंची का रिस्पांस कैसा है होंडा सिटी के अंदर? भैया बहुत अच्छा रिस्पांस है, बहुत अच्छा। आज तक कभी टच हुआ तो कभी दिक्कत नहीं आई मुझे, टचिंग में कोई दिक्कत तो नहीं हुई आज तक? भी टच में कोई दिक्कत नहीं, चाहे बेशक आपने 5 बंदे बैठाए, 5 बंदे बैठाए हो, कभी ऐसे कोई दिक्कत नहीं है भैया, ठीक है। तो भैया अपना ये तो हो गया अलॉय का, और अलॉय के बाद अगर मैं बात करूँ अंदर की साइड, तो आपने अंदर की साइड कॉस्मेटिक क्या क्या चेंज कर रखे हैं इसके अंदर? भैया इसके अंदर मैं सीट्स डाल रखी हैं, ठीक है। कलर मैरून था तो मैंने कोई हाईलाइट कलर नहीं लगाया, बेसिक ब्लैक के साथ मैंने इसी कलर की मैचिंग की मैंने स्ट्रिप दे दी है सेंटर में। तो गाइस एक बार आपको लुक दिखा दूं मैं, ये देखो बिल्कुल डिसेंट लग रहे हैं। स्पार्को की गियर नॉब होगी इसके अंदर, स्पार्को गियर नॉब। ये नॉब देख लो भाई कितनी क्लासिक लग रही है, बाकी मार्केट में और टाइप की अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हो। तो एक बारी गाइस मैं आपको दिखा दूं एक बारी मीटर की लुक, जो कि आपको दिल्ली में ऐसी गाड़ियां देखने को कम मिलेंगी। बाकी लो भाई लुक देखो, ये देखो। ये भी अपना फर्स्ट वाला मीटर कौन सा है? फर्स्ट RPM का मीटर है, RPM मीटर है, हाँ जी। और ये सेकंड माना है आपका बैटरी वोल्टेज, कितनी वोल्टेज आप जब भी कुछ ऑन करते हो तो उसकी वोल्टेज क्या रहती है वो शो करता है। और थर्ड वन इज द वाटर टेम्परेचर। अच्छा भैया होंडा में स्पेशली होता है, होंडा में ना आपको मीटर्स नहीं दिया होता है जब गाड़ी गर्म होती है, इससे मीटर्स होंडा में आपको दिए थे जब गाड़ी गर्म होती है, ठीक है, तो तभी ज्यादा की गाड़ी गर्म होगी, उससे पहले बताता नहीं है। ये भी कई गाड़ियों में आजकल आ रहा है ये चीज। हाँ तो सेफ्टी सेट के लगाया था, हल्की गर्म भी होती है तो मुझे चलता है, पता लग जाता है। वैसे बहुत सेफ्टी के लिए अपना बिल्कुल ये देख सकते हो कार्बन फाइबर करवा रखा है बिल्कुल, जिन्हें हम कहते हैं कि पिलर्स मीटर। अब मैं एक बार आ चुका हूँ भैया की शॉप के अंदर, तो थोड़ी डिटेल रह गई थी वो आपके साथ भैया जो शेयर करेंगे। भैया बता दो एक बार आप क्या क्या बता रहे थे कि डी कैट का फ्री फ्लो जो होता है क्या क्या होता है, वो बता दो भैया। डी कैट जैसे ये मेरे पास पोलो GT TSI का है डी कैट, ठीक है। तो इसमें क्या होता है फ्लैंजेस वगैरह सेम है इसकी, ठीक है। हमने इसमें जैसे कैट निकाल के इसकी जगह हम अपना स्टेटमेंट डाल, वो मैं साइड में गाइस आपकी स्क्रीन पे फोटो शो हो रही होगी, तो वो चीज डिलीट करके ये अपना फ्री फ्लो बिल्कुल एक ही बिल्कुल जिसे कहते हैं हम, ये देखो ये बिल्कुल स्ट्रेट पाइप हो गया। इसके अंदर एक चीज लगी होती है हैवी जो आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रही होगी,
वो चीज रिमूव करके अपना ये बिल्कुल एक पाइप बिल्कुल एक साइज का लगा देते हैं। और ऑटो सेंसर्स भी लगे हैं इसके अंदर हमारे। तो भैया ये सेंसर जो होते हैं अपना एक बार इनसे बता दो कि दिक्कत आती है? भैया लोग कराते हैं तो मैं फ्रैंकली बताऊं, अगर आप डीकैट करते हैं ठीक है, दिक्कत आती ही आती कोई है। पोल्यूशन नहीं करेगा, कोई पोल्यूशन नहीं करेगा, बिल्कुल क्लियर है। बिल्कुल 100% चाहे अभी लगाओ चाहे 2 में भी दिक्कत आए, दिक्कत भैया आती है। चाहे आप डीजल कार में करवा लो चाहे आप पेट्रोल कार में करवा लो। भैया डीजल कार में तो डीकैट करता ही आपको विद इन 2-3 डेज के बाद इतना स्मोक करती है गाड़ी, उसमें 2-3 दिन चलता पता। ठीक है। पेट्रोल कार में महीने में चलेगा पता आपको, उस टाइम तो करा लोगे आपको फील भी आ जाएगी। ठीक है। बिलीव मी, अगर आप प्रॉपर सेटअप नहीं बनाते, पीछे सिर्फ डीकैट कराते हो, फ्री फ्लो कराते हो, तो गाड़ी में दिक्कत 100% आएगी आएगी। हाँ जी ठीक है। जैसे जिप्सी आती है, जिप्सी के परफॉर्मेंस एड्रेस पड़ा है मेरे पास। जिप्सी का ये पूरा क्लैंप ऑन सिस्टम पड़ा है, जो ऑफ रोडिंग पे जाते हैं पूरा क्लैंप ऑन सिस्टम पड़ा है। ये पूरा हेडर मिल जाएगा 4x2x1। तो देख सकते हो अपना 4 सिलेंडर की जो कार होती है उसको खाली 2 जगह में कन्वर्ट करके अपना पाइप बना दिया जाता है और ये आगे जाके एक बन जाता है, जो कि अपना बिल्कुल फ्री फ्लो बन जाता है। ये पूरा क्लैंपर मिलेगा, पीछे सेटअप मिलेगा पूरा आपका। इसमें स्क्रूटिनी पास होती है, स्क्रूटिनी टेस्ट होता है जब ऑफ रोडिंग पे जाते हैं। ठीक है। ये स्क्रूटिनी पास का सेटअप है मेरे पास। तो भैया एक बार कुछ डिस्कस में बताओगे क्या चीज होती है वो? क्या स्क्रूटिनी में ऐसा होता है, स्क्रूटिनी में हेडर के साथ आपको पीछे MS का ही बॉक्स लगाना पड़ता है, स्टील का लगता नहीं है। ठीक है। और उस टायर के आगे से 2.0 और जो डायमीटर्स होते हैं उनको फॉलो करना पड़ता है। इसके डायमीटर उनके अपने रूल्स होते हैं, अगर हम सिंपल में गए तो अगर आप कुछ उसमें अलग से कुछ करते हैं तो वो आपको एग्री नहीं करेंगे। स्क्रूटिनी टेस्ट होता है, पास नहीं करेंगे आपको, वहां पास नहीं करने देंगे। तो बाकी ये देख सकते हो, अगर कोई बंदा चाहता है कि स्पेशल अपनी गाड़ी के लिए बनवाना चाहता है भैया वो बन जाता है। हाँ बिल्कुल बन जाता है, कोई सी भी गाड़ी हो। हाँ, जरूरी नहीं है कि रैली कार हो। नहीं जरूरी नहीं है रैली कार हो, अगर आपको जिप्सी के अंदर ये चाहिए, इसके बाद आपको सेटअप लास्ट में चाहिए, ठीक है, तो वो भी बन जाएगा सेटअप, सब कुछ बन जाएगा। हाँ जी। और एक मेरे पास पोलो का आपको दिखा देता हूँ। पोलो का मेरे पास ये नई वाली जो पोलो है 2019 1.6 के साथ, ये पूरा क्लैंप ऑन सिस्टम पड़ा है पोलो का मेरे पास। बिल्कुल कंप्लीट है, ये बिल्कुल कंप्लीट है। लास्ट में एग्जॉस्ट जो कस्टमर प्रेफर करेगा वो देते हैं। अच्छा। ये आगे से क्लैंप ऑन है, यहाँ पे क्लैंप टाइट हो जाता है। ये हेडर के बाद से सेंटर से उधर से बिल्कुल अटैच होके अपना पीछे जोन सा एग्जॉस्ट चाहो वो अपना इंस्टॉल करवा सकते हो, नहीं तो स्ट्रेट पाइप भी बनवा सकते हो। तो वाइड पाइप आप बता रहे थे, एक बार वो बता दो। हाँ भैया वाइड पाइप जैसे आपकी ये वही पाइप है, ये पाइप ये आपका बलिनो का है, कंपनी का स्टॉक पाइप आता है। ये बलिनो का भी स्टॉक एग्जॉस्ट पाइप है। हाँ जी स्टॉक पाइप है। तो ये गाइस आप देख सकते हो, इसका डायमीटर 1.50 है। 1.50 है, 1.5 इंच का पाइप है। ठीक है, 1.5 इंच का पाइप है। परफॉर्मेंस के लिए हम क्या करते हैं, हम इस पाइप को थोड़ा ब्रॉड करते हैं, जैसे ये है। ठीक है, ये देखिए। तो ये गाइस आप देख सकते हो कितना डिफरेंस है इसके अंदर। ये देखो बिल्कुल सेम एग्जैक्ट साइज का है। ये परफॉर्मेंस के लिए आता है। बाकी भैया ये हर गाड़ी के लिए बन जाता है। हाँ जी, किसी भी गाड़ी के लिए। मोस्टली डीजल कार में तो ऑलरेडी मोटा पाइप आता ही है। ठीक है। बाकी पेट्रोल कार्स के अंदर आपको ये हम लोग ब्रॉड कर देते हैं। ठीक है, ताकि परफॉर्मेंस अच्छी आए। अच्छा भैया फैमिली कार जिसकी हो, अपना उसको एग्जॉस्ट लगवाना हो, तो उसमें चेंजेस करवाने की जरूरत पड़ती है या खाली वही वाला जो स्टॉक पाइप होता है वही कामयाब हो जाता है? भैया स्टॉक पाइप भी कामयाब होता है। बाकी ऐसा है कि अगर आप साउंड माइल्ड रखेंगे तो गाड़ी में कभी कोई दिक्कत, परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी। आपकी एवरेज बढ़ सकती है, कम नहीं होगी फॉर ग्रेट श्योर। ठीक है, बढ़ सकती है, कम नहीं होगी। और सेकंड है फैमिली कार रहेगी, डिसेंट साउंड रहेगी, एवरेज इशू नहीं आएगा। ठीक है, कहीं भी जाते हैं आपको अंदर ड्रोन भी नहीं आएगा, तो परफेक्ट है वो सेटअप। ठीक है भैया। तो एग्जॉस्ट एक बार बता दो भैया, कौन कौन से अपने ये वेल्वोट्रॉनिक है या कौन सा? ये नॉर्मल है, वेल्वोट्रॉनिक खत्म है अभी बस। ठीक है, ये रीमस का एग्जॉस्ट है, दोनों रीमस के हैं। तो ये गाइस भैया का आपको नंबर देखने को मिल रहा होगा भाई, जाके एक बार भैया को YouTube पे सब्सक्राइब कर लेना और अपना नंबर फोन करके कोई भी अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो पता कर लेना। ये अपना बोरला का पड़ा भैया? ये बोरला का है, सेंटर साइड है। ठीक है भैया दीज आर रेप्लिका 7 है कॉपी टू वेरीफाई दिस नॉट ओरिजिनल्स। ठीक है, ओरिजिनल क्योंकि ओरिजिनल का कोई लगाता नहीं है, 40,000 के आते हैं। ठीक है, सेम चीज है, बस फर्क है 7 है कॉपी, दैट्स इट। ठीक है, साउंड में सेम आएगा। ये आता है इसके साथ। अगर भैया ये अगर आप साइड देखो, ये मुस्टैंग के लिए प्रॉपर है। अच्छा, मेरे पास मुस्टैंग का ये पड़ता है। मुस्टैंग के साथ अगर आपको टिप चाहिए, ठीक है, आपके पास मेरे पास बोला की सेम टिप है, सेटअप इसके साथ। ठीक है, ये प्रॉपर ऊपर कंसोल पैकेट गाइस आप देख सकते हो। बाकी और भी टिप अवेलेबल है, जैसे आपका मन करे आप वो लगवा सकते हो। तो भैया टिप से आप कुछ बता रहे थे, कुछ फर्क पड़ता है? एक बार कुछ बताओगे डिटेल में कि ये टिप में आपको ऐसी बात देखने को मिलेगी? भैया मैं बताऊं आपको, कहीं भी अगर आप कहीं भी लगवाते हैं तो मेरी राय है, आपको कभी भी आप कोई टिप लगाते हैं एग्जॉस्ट के लिए, हमेशा उसका डायमीटर जो पीछे का है भैया, ठीक है, कम से कम इतना रखें। ठीक है, कई लोग छोटी सी टिप लगाते हैं, आप देखा होगा बहुत छोटी टिप लगाते हैं। कई लोग क्या करते हैं, टिप लगा दी, साइज ये रहता है, आउटलेट का साइज ये रहता है। ठीक है, एयर पीछे से घूम के आती, प्रॉपर आते हैं, बेस आके लास्ट में आपके यहाँ पे आके सप्रेस हो जाती है, तो वो प्रॉपर निकाल नहीं पाता। कहीं भी आप कहीं भी लगाएं, उसका डायमीटर देखें, डायमीटर में मिनिमम होना चाहिए, वो होना चाहिए 2.50। ये 3.5 है, 2.50 मिनिमम होना चाहिए। मिनिमम होना चाहिए, जब भी आपको एक बार प्रॉपर जैसे आपको आवाज चाहिए वो देखने को मिलती है। ठीक है, तो भैया बाकी ये टिप्स जो अपने पास पड़ी हुई है, इनका भी कुछ बताओगे? जैसे डुअल टिप एग्जॉस्ट है,
हाँ जी भैया बताता हूँ आपको। एक तो मैं आपको अभी पेट्रोल कार से बताया आपको, ठीक है। मैं आपको डीजल कार। अच्छा भैया टिप लगानी कुछ ज्यादा बर्थ होती है, जैसे कई बंदे होते हैं कि भाई मना करते हैं कि भैया हम नहीं लगाना चाहते टिप, एग्जॉस्ट जो है उनका पीछे बम्पर के अंदर ही अंदर छुप जाता है। हाँ जी, तो भैया उससे कुछ फर्क पड़ता है? भैया ऐसा होता है कई गाड़ी में डिफ्यूजर देखा होगा, डिफ्यूजर लगा होता है। बिल्कुल हाँ जी। डिफ्यूजर में क्या होता है, 2 स्ट्राइप्स लगी होती है साइड में सिल्वर कलर की। बिल्कुल। जिसे लोग गलती से मिथ है कि उसे साइलेंसर समझ एग्जॉस्ट समझते हैं, हाँ जी। होती वो बीडिंग ही है। बिल्कुल। अब उस 2 बीडिंग के साथ अगर आप तीसरा अटैच करोगे तो बहुत और लगेगा। ये ऐसा होता है, टिप होता है, टिप के ऊपर बड़ा फर्क पड़ता है। ठीक है। डीजल कार में अगर डुअल टिप लगाते हैं साउंड अच्छी आएगी स्ट्रेट पाइप के साथ। ठीक है। पेट्रोल कार में सिंगल और डुअल लो दोनों में आवाज सेम रहती है। डीजल में आपको डुअल टिप अच्छी आवाज देगी एज कम्पेयर टू पेट्रोल में। ठीक है। तो भैया अपना एक बार ये बता दो ये क्या चीज है, मैंने देखी थी भैया ये जैसे ये एक्स पाइप है, ये ऑल ओवर इंडिया नहीं मिलेगा, विद गारंटी दे रहा हूँ आपको मैं। ठीक है। ये चीज आपको ऑल ओवर इंडिया नहीं मिलेगी, सिर्फ मेरे पास मिलेगी। मुस्टैंग में ऐसा होता है, ये मुस्टैंग के लिए प्रॉपर सेटअप है मेरे पास। ठीक है। सेंटर साइड जो कंपनी का आता है सेम बना हुआ है। ठीक है। इसके साथ आगे एक रेजोनेटर लगा होता है, जो रेजोनेटर डबल होके आता है, तो ये उसी का पाइप है। एक्स पाइप, इसे एक्स पाइप बोलते हैं। इस बॉडी को एक्स पाइप, इसको एक्सटेंड करना पड़ता है। ठीक है। वो एक्सटेंड आप जो इसलिए नहीं मैंने किया, कई बार बाहर सामान जाता है तो उनको दिक्कत पड़ती है। बिल्कुल। तो एक्स पाइप है, सिर्फ हमने पाइप ही एडजस्ट करनी है। ऑल ओवर इंडिया कहीं नहीं मिलेगा, इसकी मेरी गारंटी है। दिस इज द एक्स पाइप। ठीक है। 2.5 डायमीटर के साथ। ठीक है भैया, तो अपना टिप की भी भैया बात हो गई है। अब एक बारी और कोई टिप रहेगी हो तो भैया एक बारी वो भी बता दो। भैया मैं आपको डीजल का दिखाता हूँ। डीजल में भी आज तक किसी ने लगाया नहीं है, ऑल ओवर इंडिया दिखाता हूँ। लोग स्ट्रेट पाइप करवाते हैं डीजल के अंदर। ठीक है। मेरे पास स्ट्रेट पाइप का ये एसके ट्यून का एग्जॉस्ट पड़ा है, तो ये देख सकते हो कितना ही मतलब, ये देखो स्ट्रेट पाइप है, बिल्कुल स्ट्रेट पाइप है। ये देखो गाइस कहीं नहीं मिलेगा ये, बिल्कुल। मतलब अगर मैं इसके डायमीटर की बात करूँ तो इसका डायमीटर कितना होगा भैया? इसका डायमीटर आ रहा है, इसका आ रहा है अराउंड 3.50। तो गाइस देख सकते हो, ये देखो भाई एसके ट्यून का है। ये देखो भाई, मेरे पास बोला का भी आया था 7 कॉपी, वो बहुत स्मार्ट था। बिलीव करना 6 पीसेस मंगाए थे, वो बाहर निकल गए मेरे। होता है देखो, लोग स्ट्रेट पाइप भी कराते हैं, ये भी स्ट्रेट पाइप ही है। और फर्क है कि ऐसे ये प्रॉपर आपका रेनबो आएगा, कहीं नहीं ये क्वालिटी कहीं ऑल ओवर इंडिया नहीं मिलेगी। ठीक है। तो भैया अपना ये चीज जो बंदा लगवाता है इसके पीछे तो टिप नहीं लग सकती? नहीं, इसके टिप लगा सकते हैं मगर इसकी जरूरत नहीं पड़ती। ठीक है। सबसे ज्यादा साउंड यही देता है डीजल कार में। ये सब गाड़ियों का बाप है, अगर हम एक बात गारंटी के साथ। ये नया सामान मेरे पास अराउंड 1 महीने तक आएगा। मेरे पास उसके बोला का भी आएगा, मैं दिखा दूंगा आपको। इससे ऊपर साउंड अगर स्ट्रेट पे कोई नहीं देगा, इसकी गारंटी है। वीडियोस ही पोस्ट है, आप वीडियो चेक कर सकते हैं। तो एक भैया इसमें ये कौन सी गाड़ी के लिए आप कंफर्टेबल है, एक बार ये बताओ। ये किसी भी डीजल कार, किसी भी डीजल कार में आवाज आपको आवाज पाइप से ज्यादा ही मिलेगी फॉर श्योर। चाहे आप इसमें 3.5 का पाइप लगा लो, चाहे 2.5 का लगा लो, जितना भी लगवा लो, पर इसके मुकाबले आपको कोई आवाज नहीं मिलेगी। विद गारंटी। तो भाई ये देख लिया आपने, डीजल कार का स्पेशल एग्जॉस्ट भैया ने मंगवा रखा है। और बाकी ये अपने सारे पेट्रोल कार के हैं। बाकी आप चाहो तो भैया से एक बार इन्फॉर्मेशन ले लो। नंबर बता दो भैया एक बारी। भैया मेरा 9810346167 और सेकंड नंबर है मेरा 9810339659। तो ये आपको नंबर दिख रहा होगा भाई, देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो। बाकी फोन करके भैया से पता कर लेना। भैया कौन कौन सी गाड़ी में एक बारी बता दो कि एग्जॉस्ट लग सकता है? भैया डीजल कार्स अगर आप हाई सेगमेंट के लेते हैं, ठीक है, ऐसे जैगुआर वगैरह, तो उसमें वर्थ नहीं है पैसा लगाना। ठीक है। मैं उसमें रेकमेंड नहीं करता पैसा लगाने के लिए। आप उसमें जितना मर्जी पैसा लगा लीजिए, वो प्रॉपर वेस्ट ही जाएगा। प्रॉपर वेस्ट है भैया। अपना स्विफ्ट, i20, रिट्स, बलिनो, ये जो अपनी डेली कार होती हैं, हम इनमें अगर सबसे कम से कम अगर चाहें तो कितने का एग्जॉस्ट लगेगा? बिल्कुल मिनिमम से मिनिमम बताना, और आवाज उस टाइप बंदे को जो चाहिए वो चीज मिल जाए। भैया मिनिमम पे स्टार्टिंग है, जैसे स्ट्रेट पे कर सकते हैं, उसके लिए टिप लगा सकते हैं। ठीक है। तो मिनिमम आपका सिंगल टिप के साथ स्टार्टिंग हो जाती है, विद फिटमेंट एंड ऑल अराउंड 2,500 से 3,000 रुपए। 2,500 से 3,000 रुपए में आपको एग्जॉस्ट अच्छी साउंड जाएगा। अच्छी साउंड, ठीक है। स्ट्रेट पाइप हो जाएगा, स्ट्रेट पाइप, चाहे बली अपना चाहे कोई सी भी गाड़ी हो, हैचबैक में, और अपना पेट्रोल कार हो चाहे डीजल कार हो। और भैया अब जैसे कई बंदे चाहते हैं कि थोड़ी परफॉर्मेंस अच्छी मिले, तो उसके लिए बंदों को क्या करवाना पड़ता है? परफॉर्मेंस के लिए क्या होता है, नॉर्मल कार से पेट्रोल कार से पाइपिंग पतली आती है। बिल्कुल। परफॉर्मेंस चाहिए उनको तो हम थोड़ा पाइपिंग ब्रॉड करते हैं। जैसे पाइपिंग दिखाई थी आपको मैंने, ये तो ये गाइस देख सकते हो, दोबारा दिखा दूं। पाइपिंग थोड़ी ब्रॉड करके बीच में एक ऑक्सी डालते हैं और लास्ट में रेजोनेटर। साउंड भी अच्छी रहेगी, परफॉर्मेंस गाड़ी का पिकअप खुल जाएगा। पाइपिंग का डायमीटर बड़ा होता है, फ्लो बढ़ जाता है, तो उससे आपका पिकअप अच्छा होता है। तो ये गाइस आपने देख लिया है भैया। एक बारी अपना जैसे उनका एग्जॉस्ट का प्राइस बता दो। जैसे रेमस, बोरला जो होते हैं, कई बंदे चाहते हैं कि हमें ब्रांडेड लगवाना है, तो उनका एक बारी थोड़ा आइडिया दे दो कि इतने से स्टार्टिंग होती है विद लेबर। भैया अगर रेमस आप ओरिजिनल बोलो तो भैया स्टार्टिंग उसकी 22,000 से है। 22,000। और बोरला की करते हो तो 11,500-12,000 छोटा एग्जॉस्ट मिलता है। छोटा इस साइज का एग्जॉस्ट मिलेगा, वो स्टार्टिंग उसकी 11,500 से 12,000 से होती है। ठीक है। और जाते 40,000 तक है। मगर बिलीव मी गाइस, मैं आपको श्योरिटी देता हूँ, आप यहाँ पे आके ओरिजिनल सेंसर लगाइए किसी भी कंपनी का। ठीक है। अब मेरा लगाइए, परफॉर्मेंस नहीं गिरेगी, साउंड उसे अच्छी मिलेगी फॉर श्योर, एवरेज अच्छी मिलेगी आपको। और भैया अपना ये सारा सेटअप हो गया है, तो एक बारी अगर कोई बंदा आना चाहता है तो एक बारी उनको एड्रेस बता दो।
भैया अगर आना है, मेरी शॉप का नाम है साइलेंसर गैरेज, ठीक है, 50 सिंधिया हाउस, कनॉट प्लेस। कभी भी आना, हमने कस्तूरबा गांधी मार्ग पे आपको यहाँ पे बिल्डिंग मिल जाएगी, इसका नाम है अमेरिकन सेंटर या परिक्रमा रेस्टोरेंट है। वहाँ पे अगर आप कॉल करते हैं हम, तो मैं आपको वहाँ से कोई लड़का नीचे गूगल लोकेशन डाल दूंगा। बाकी जब आप आओगे तो भैया को इस नंबर पे आप कॉल कर लेना। बाकी भैया कुछ रह गया हो तो एक बार वो बता दो। वेट टिप्स मेरे पास लेटेस्ट आ रही हैं, मेरे पास अब अभी विद इन वीक बोला के एग्जॉस्ट आ रहे हैं, ठीक है, बोला के वेलोट्रॉनिक आ रहे हैं, डुअल टिप और सिंगल टिप, ठीक है, वो आती बुकिंग काफी हो रखी है, ठीक है, और थोड़ा सामान मेरा और आ रहा है। बाकी जो लेटेस्ट सामान इंस्टाग्राम पे पोस्ट हो जाएगी भैया, एक बार इंस्टाग्राम पे हैंडल बता दो अपना, भैया _गैराज, ठीक है भैया, मेरे को भी फॉलो कर लेना, जाके नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होगा अभिषेक भट्टी 07, उधर मैं भी जाके पोस्ट कर दूंगा। बाकी अगर कोई भी गाड़ी के लिए अगर चाहिए तो आपको एग्जॉस्ट एक बार भैया पे आगे जरूर विजिट करो। एक बार भैया ये बता दो, अगर कोई बंदा विजिट करता है तो उसको एक बार कैसा रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा? भाई जो विजिट करता है, मैं वो जैसा चाहेगा उसको वैसा रिस्पॉन्स मिलेगा। आज तक कभी ऐसा कस्टमर नहीं हुआ कि जो बोला मुझे वो चीज नहीं मिली। अब जैसे वो बंदा चाहता है कि मेरे को ट्रिपल ज्यादा चाहिए तो ट्रिपल ही मिलेगी, वो ही मिलेगी। अगर ये नहीं कि बेस मिलेगा, बिल्कुल कंपैटिबल गाड़ी है तो जो मांगते हैं मैं फर्स्ट टाइम उनको सेम आवाज ही दूंगा। जब तक आप सेटिस्फाई नहीं होते तो भाई, जब तक अपना प्रॉपर वर्क नहीं होगा, एक बार पहले लगवा के चेक कर लेना, बिल्कुल बिल्कुल पूरी तसल्ली बख्श कर लेना, उसके बाद आगे काम देंगे। तो फिर मिलता हूँ गाइस बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो को लेके। एक बार भैया बता दो आप क्या बता रहे हो इससे? भैया इसमें मेरे पास ये फ्लेक्सिबल पाइप आ गए, ठीक है, इसमें लेटेस्ट आई है, पोर्शे के टिप्स हैं, ये आपको ऑल ओवर इंडिया नहीं मिलेंगे, आप कहीं भी ट्राई कर लीजिए, ठीक है। ये तो भाई देख सकते हो स्पेशल आइटम भैया ने काफी रखी हुई है, जैसे कि ये एक्स पाइप है और अपना ये देख सकते हो पोर्शे के आइटम्स आ गई इसके अंदर। इसके बाद आप एक बार भैया एक्रापोविक दिखाओ, ये काफी आजकल डिमांड में चल रही है। एक्रापोविक नहीं है, ये एक्चुअली कार्बन फाइबर है, नहीं, ये आपकी M3 की आती है, BMW की आती है, कार्बन फाइबर के साथ ही है, ठीक है, एर्गो भी चल रही है, वो भी आ जाएगी। ये कहीं नहीं मिलेगी आपकी, सेट बहुत स्मार्ट सेट है, ठीक है। ये ओरिजिनल नहीं है, दिस इज 7 कॉपी, मगर ओरिजिनल के हिसाब से सेम बहुत हैवी क्वालिटी, इसका वेट कम से कम 3-3.5 किलो का वेट होगा इसका, ठीक है, तो बहुत हैवी है चीज। इसके साथ आपको डुअल टिप्स मिल जाएंगी, ब्लैक 3M की मिल जाएगी, ये M3 की आ गई, कितनी क्लासिक लग रही है, लुक आपको देखने को मिल रही होगी। अगर ये व्हाइट कलर की कार में लगाते हो तो अलग ही एक लुक आएगी, अलग ही लुक आएगी। ये मैं जो सामान में दिखाऊंगा वो यूनिक होगा, वो कहीं मिलेगा नहीं, इसकी बात की श्योरिटी है। तो बाकी भैया को फोन कर लेना, आपको वही कहूंगा। तो मिलता हूँ गाइस फिर बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो को लेके। अगर कुछ रह गया हो तो भाई भैया से एक बार कॉल करके जरूर पूछ लेना। ओके।